वेल्डिंग की दुकान पर ऑक्सीजन सिलेंडर में धमाका, बड़ा हादसा टला। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आकांक्षा सिंह और आप देख रहे हैं द नेशन न्यूज। सबसे पहले बात करते हैं आगरा देहात के फतेहाबाद कस्बे की, जहां सोमवार देर शाम एक बड़ी दुर्घटना होते होते टल गई। फतेहाबाद कस्बे के शमशाबाद इलाके में एक वेल्डिंग की दुकान पर काम के दौरान ऑक्सीजन सिलेंडर में अचानक जोरदार धमाका हो गया। धमाके के बाद मौके पर अफरा तफरी मच गई। गनीमत यह रही कि दुकान पर मौजूद सभी लोग सुरक्षित बच गए हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक दुकान पर कुछ लोग वेल्डिंग का काम कर रहे थे, तभी अचानक सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया। धमाके की आवाज इतनी तेज थी कि आसपास के लोग भी दहशत में आ गए। हालांकि कोई गंभीर हादसा नहीं हुआ है। स्थानीय लोगों ने तुरंत पुलिस और दमकल विभाग को सूचना दी। मौके पर पहुंची टीम ने स्थिति को नियंत्रित किया। सिलेंडर फटने के कारणों का अभी तक पता नहीं चला है। हम आपसे अपील करते हैं कि वेल्डिंग जैसे कार्य करते समय सभी जरूरी एहतियात बरतें। द नेशन न्यूज के लिए रवि सिंघल की रिपोर्ट।